भैरव शब्द के कई सारे अर्थ आपको तंत्र के विभिन्न ग्रंथों में पढ़ने को मिल जाएंगे। इनमें से एक अर्थ आता है जो भरण रमण वर्ण जो कर पाता है वो भैरव है, अर्थात जो सृष्टि स्थिति संहार करता है वो भैरव है। यहां पर हमने भैरव को महाकाल बताया है। शिव ही भैरव हैं ऐसा तंत्र के सभी ग्रंथ कहते हैं, सभी पुराण कहते हैं। बल्कि वे आगे बढ़ करके एक बात और कहते हैं कि जो इस बात में संदेह करता है उससे बड़ा मूर्ख और कोई नहीं है। भैरव का एक और अर्थ आता है जो अति भयंकर है। एक और अर्थ यह आता है जो आपके शत्रुओं के भीतर और आपके मन के जो विकार हैं, आपके जो दुर्गुण हैं, उनके भीतर जो भय पैदा कर दे वही भैरव है। और वहीं पर ही एक और शब्द आता है बटुक का। बटुक का अर्थ होता है बालक। अब ऐसा कौन सा शक्ति का रूप हमारे ऋषियों ने, हमारे तंत्र के महान ज्ञाताओं ने देख लिया जिसका नाम उन्होंने दिया बटुक भैरव। क्योंकि नाम में एक विरोधाभास है, ये नाम ऑक्सीमोरॉनिक है। बालक भी है और भयंकर भी है, अति रौद्र भी है परंतु बालक है। इसका जो रहस्य है ना, जब आप इसे हल्का सा भी कुरेदेंगे तब आप इन ऋषियों, इन तंत्र के महान ज्ञाताओं के आगे नतमस्तक हो जाएंगे। बटुक भैरव को श्री विद्या में भी एक बहुत ही मुख्य स्थान दिया गया है। बटुक भैरव श्री चक्र का जो भूपुर है उसके पश्चिम द्वार के ये द्वारपाल है। इन्हें क्षेत्रेश कहते हैं। गणपति के साथ में द्वार की रक्षा बटुक भैरव करते हैं, ऐसा श्री विद्या में आता है। तो बटुक भैरव का अर्थ क्या है? बटुक भैरव को भगवती त्रिपुरा सुंदरी के पुत्र के रूप में भी माना जाता है। यहां पर हमें इस बात को समझना होगा कि जो सामान्य रूप से हम समझ लेते हैं, जो चित्रों में भी हम देख लेते हैं कि एक बालक है, यहां पर बालक रूप नहीं है काल भैरव का। ये एक अवस्था है, ये एक स्थिति है उस शक्ति की जो साधक के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। क्योंकि बटुक भैरव को यह कहा गया है कि शक्ति के जो साधक हैं, शक्ति के साधकों के सहायतार्थ भगवती ने रचा है। ये बटुक भैरव है। इनकी एक कथा आती है कि एक असुर था जिसका नाम था आपद। उसने चहुं ओर त्राहिमाम मचा करके रखा हुआ था, यहां तक कि जो देवता थे वे भी इस आपद नाम के असुर से लड़ करके थक गए थे। तब इन्होंने अपनी शक्तियों को केंद्रित किया। सभी देवताओं ने अपनी अपनी विभिन्न शक्तियों को एक बिंदु की ओर केंद्रित किया और वहां से एक तेज पुंज उत्पन्न हुआ। वो जो तेज पुंज था उसने एक रूप लिया, एक आकार लिया 5 वर्षीय बालक का। और फिर इस बालक ने उस आपद नाम के असुर का अंत किया। तो यहां पर इस कथा में हम ये समझ सकते हैं कि समस्त देवताओं की, देवियों की जितनी भी शक्तियां हैं वो एक भूत हो जाती हैं, एक रूप हो जाती हैं बटुक भैरव में। बटुक भैरव का जो मूल मंत्र है उसमें आपद, ये जो असुर है, इसका भी नाम आता है। तो बटुक भैरव का रहस्य गहरा है और बहुत विस्तृत है। इसे हम थोड़ा सा और अधिक गहराई में उतर करके समझते हैं। भैरव जो है ये एब्सोल्यूट कॉन्शियसनेस है, चैतन्य है। और वहीं पर ये जो बटुक भैरव हैं ये उसी चैतन्य का बीज रूप है। यहां से आपको थोड़ा सा और संभल करके, समझ करके चलना होगा वीडियो में। कुछ बातें यदि पहली बारी में हमें समझ में नहीं आएंगी तो मेरी आपसे बहुत ही विनम्र सा एक विनती है, एक अनुरोध है कि जो बातें मैं कह रहा हूं या तो उसे आप पुनः जाकर के सुने या फिर थोड़ा विचार करें स्वयं से, वो ज्यादा आपको लाभ देगा। क्योंकि ये जो बातें हैं ये तंत्र के विभिन्न ग्रंथों से आती हैं और इन्हें एक ही बार में अंगीकार करना सरल नहीं होता है।
तो जो भैरव है वो कॉन्शियस है, कॉन्शियसनेस है, एब्सोल्यूट। और वो जो बीज रूप में जब वो आते हैं वो बटुक भैरव हो जाते हैं। बीज में ही संपूर्ण ब्रह्मांड समाया हुआ है। इस बीज से ही, ये जो बीज है, ये जो नाद है, इसका जो एक एक आपस में जो एक संबंध है, इसी से तो ब्रह्मांड का विस्तार हुआ है। और इसी से हम शिव और शक्ति को भी समझ सकते हैं। तो बटुक भैरव भैरव के बीज रूप है। इन्हें हम केवल बालक नहीं समझे, परंतु यहां पर जो ऋषियों ने रूप दिया है वो तो बालक का ही दिया। अब इसके पीछे का जो अर्थ है वो और भी अधिक गहरा हो जाता है। बालक का जो एक स्वरूप होता है, उसके पीछे जो बालक की विशेषताएं होती हैं, यानी बालक का जो भाव है, जो बाल भाव है, वो क्या होता है? सर्वप्रथम उसमें सांसारिकता नहीं होती है। एक 5 वर्षीय बालक में, शिशु में सांसारिकता नहीं होती है। अर्थात ये कि वो इस सांसारिक माया से परे है। ये प्रथम अवस्था होती है किसी भी साधक की। यानी कि अवस्था का अर्थ है जब आप केवल मंत्र जाप नहीं करके साधक रूप में आते हैं, साधक से योगी बनने की आपकी जब एक यात्रा आरंभ होती है, तो ये एक आइडियल स्टेट है साधक के लिए। सांसारिक मोह माया से आप दूर जब है, वही अवस्था जो है वो एक शिशु की होती है। तंत्र के ग्रंथों में कहा गया है कि बालक जो भाव है ये उनमें आता है जिन्होंने परा को समझा है, समझ लिया है। उनका जो भाव होता है, उनकी जो एक एक सामान्य स्थिति होती है, वो बाल भाव की ही होती है। ऐसा कितने ही आपने प्रसंग सुने होंगे जो जिन्होंने एक समाधि सी ली होती है, एक सहज समाधि जो ली होती है, उनकी अवस्था बाल भाव की होती है। श्री नीम करोली बाबा के बारे में भी ये कहा जाता था कि वे भी एक बालक की भांति रहा करते थे। ऐसा ही एक प्रसंग, कई सारे प्रसंग आते हैं श्री रामकृष्ण परमहंस के बारे में भी। और भी कितने ऐसे महान साधु हैं जिनका यही भाव हर क्षण रहता है। और ऐसा तंत्र के सभी ग्रंथों में भी कहा जाता है। तो एक बात ये होगी कि आपने जब परा को, आपने उस जगत जननी को जब आपने समझ लिया है, तब आपकी अवस्था वही रहती है। परंतु जब आप इस अवस्था की बात करते हैं तो ये अवस्था ही आपको उस परा, वो जो जगदम्बा है, वो जगत की माता है, उनके गर्भगृह में आपको यही अवस्था स्थान दिला सकती है। यही अवस्था आपको उस गर्भगृह में प्रवेश करा सकती है। और यहां पर ही एक बहुत गहरा रहस्य हम समझ लेते हैं बटुक भैरव का। परंतु केवल समझना ही है, अनुभव एक अलग ही बात हो जाती है। परंतु जैसे मैंने पहले भी कई सारे वीडियोस में कहा है कि वो मंत्र हो या फिर देवता हो, समझना बहुत आवश्यक हो जाता है। समझना पहली अवस्था होती है। जब आप मंत्रों को समझते हैं, मंत्र के अर्थ को समझते हैं, तभी धारणा आप स्वयं के भीतर उत्पन्न कर सकते हैं। अब यहां पर हम थोड़ा और अधिक गहराई में उतरते हैं। स्पंदन जो है उसका जो प्रथम रूप है, अर्थात जो प्रथम स्पंदन है, उससे भी भैरव की तुलना करी गई है, बटुक भैरव की। तंत्र के ग्रंथों में वो जो प्रथम स्पंदन है, वो जो नाद है प्रथम, फिर तो वेव्स है, फिर तो उसी का ही और रूप है। परंतु वो जो प्रथम स्पंदन होता है, वो जो इच्छा है, शिव की जब इच्छा है, शिव जब स्वयं को शक्ति के रूप में जानने की चेष्टा कर रहे होते हैं, वो जो जागृत हो रही होती है उनकी इच्छा, इच्छा शक्ति, प्रथम स्पंदन, वही बटुक भैरव है। श्री विद्या की कई पद्धतियों में
बटुक भैरव को बिंदु स्थान का रक्षक भी माना गया है। यहां पर ही हम ये भी देखेंगे कि शिव जो है ये कंप्लीट स्टैटिक फॉर्म है, स्थिर है। वहीं पर ही काली जो है वो कंप्लीट डायनेमिक फॉर्म है, अर्थात गतिशील है। बटुक भैरव इन्हीं दोनों के बीच की अवस्था है। ना ही ये पूर्ण रूपेण स्थिर है और ना ही ये पूर्ण रूपेण गतिमय है। इसी कारण ये द्वारपाल है, एक शिशु की भांति। शिशु जो होता है वो इग्नोरेंट होता है, उसमें ज्ञान पूर्ण नहीं होता है, परंतु तभी वो सत्य के सबसे अधिक निकट होता है। और यही अवस्था साधक के लिए भी श्रेयस्कर है। और इसी कारण ये जो बीच की जो स्थिति है कि शिव पूर्ण रूप से शक्ति, अपने भीतर की जो उनकी शक्ति है, वो जो शिव शक्ति का जो एक एका रूप है, शिव जब तक पूर्ण रूप से उसको नहीं समझे हैं, परंतु वो जागरण हो रहा है, वो जागृति आ रही है। कुंडलिनी जागरण का वो जो प्रथम बिंदु है, जहां से कुंडलिनी जागृत हो जाती है, वो जो विस्फोट होता है, वो जो स्फोट होकर के कुंडलिनी उठती है, उसकी सबसे प्रथम अवस्था जो है वही बटुक भैरव है। ये महाकाल नहीं है, इसी कारण ये रौद्र रूपी नहीं है, ये सौम्य है। इन्हें प्रसन्न करना सरल है। इनका जो रूप है वो सभी के लिए है। इसी कारण शक्ति ने इन्हें साधकों की सहायता के लिए, साधकों की रक्षा के लिए क्रिएट किया है। यहीं पर ही हम थोड़ा सा और गहराई में उतर के समझेंगे कि बटुक भैरव जो है ये अविद्या और शुद्ध विद्या, इन दोनों के बीच का वो जो समागम, जो एक स्थान है कि अविद्या समाप्त होने जा रही है और शुद्ध विद्या का ज्ञान आरंभ होने जा रहा है, वो जो बिंदु है वो बटुक भैरव है। बटुक भैरव ही उसको सिंबलाइज करते हैं, दर्शाते हैं। और इसी कारण साधकों के लिए, जो श्री विद्या के साधक हैं, उनके लिए गणपति के साथ साथ बटुक भैरव की उपासना अनिवार्य हो जाती है। कि जब तक आपने बटुक भैरव को प्रसन्न नहीं किया है, जब तक इनकी कृपा आपको प्राप्त नहीं होती, आप श्री विद्या का जो ज्ञान है वो समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि आपकी अवस्था बाल भाव वाली, शिशु रूपेण वाली जो अवस्था है वो नहीं हो पाती है। तंत्र में क्या क्या कहा गया है, आइए थोड़ा देखते हैं। अभिनव गुप्त जो है उन्होंने कहा है, बाल भावो ही पूर्ण स्पंद, अर्थात पूर्ण स्पंद जो है वो बाल भाव में ही है। यहीं पर ही रुद्र यामल में आता है कि शक्ति ने उत्पन्न किया था बटुक भैरव को साधकों की सहायता के लिए और त्रैलोक्य के रक्षण के लिए। ये जो क्षेत्रेश हैं, ऐसा योगी हृदय में आता है कि जो क्षेत्रेश हैं अर्थात बटुक जो हैं, ये अपनी शक्ति दूतिका के साथ पश्चिम द्वार जो भूपुर का है उसकी रक्षा करते हैं। तंत्र राज तंत्र में आता है कि भगवती त्रिपुरा सुंदरी का जो वाग्भव कूट है उसके रक्षक हैं बटुक भैरव। श्री काली कुणार्णव तंत्र में आता है कि बटुक भैरव मंत्र राज है। बटुक भैरव जो है ये अहंकार शून्य भाव है। अहंकार जैसे शिशु में नहीं होता है, एक बालक में नहीं होता है, उसी प्रकार बटुक भैरव भी है। तो अब हमने इस पूरे आख्यान में ये बात समझी है कि बटुक भैरव जो है ये कहीं से भी कोई एक बालक रूपी नहीं है, ये बीज रूपी है। तंत्रों में ये कहा जाता है, और विशेषकर श्री विद्या में कहा जाता है कि चूंकि गणपति भी श्री से ही उत्पन्न हुए हैं, ये भगवती त्रिपुरा सुंदरी से ही उत्पन्न हुए हैं, और बटुक भैरव भी
इसी कारण श्री ललिता त्रिपुरा सुंदरी ये गणेश तत्व रूपी हैं, यानी यही गणपति रूप भी हैं और यही बटुक रूपी भी हैं। इतना कुछ श्री बटुक भैरव के बारे में हमने जो जाना है, ये भी अभी केवल 1% भी नहीं होगा। इतना कुछ बटुक भैरव के बारे में तंत्र में कहा गया है। और ये जो आख्यान है, ये इस चैनल के लिए, मेरे लिए विशेषकर बहुत अद्भुत है, क्योंकि अभी तक आपने देखा होगा कि जो 500 से ऊपर वीडियोस हैं, उसमें हमने कई सारे वीडियोस करे हैं काल भैरव पर, कामेश्वर भैरव पर, श्री विद्या पर, परंतु कुछ ऐसी परिस्थितियां बन रही थी कि श्री बटुक भैरव पर कोई चर्चा नहीं हो रही थी। अब ये उन्हीं की कदाचित कृपा है, इच्छा है कि बटुक भैरव पर मैं कुछ बातें जान पाया, समझ पाया और समझाने की मैं चेष्टा कर भी पा रहा हूं। आशा करता हूं कि आपको यदि ये वीडियो सुंदर लगा होगा और आप कमेंट में मुझे बताएंगे भी, तो बटुक भैरव की ही इच्छा से और भी कई सारे आख्यान, इनके स्तोत्र के बारे में, इनके मंत्रों के बारे में हम लेकर के आएंगे इसी चैनल पर। बात समझने वाली यहां पर यही है कि बटुक भैरव को हम बाल रूपी केवल उनके बाल भाव के लिए जाने, स्वयं के भीतर के बाल भाव के लिए जाने। हम बटुक भैरव को इसलिए जाने क्योंकि ये उस महान शक्ति का बीज रूप है। यहीं से ही आपकी यात्रा आरंभ होगी श्री विद्या की। तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो सुंदर लगा होगा, लाभप्रद लगा होगा। यदि ऐसा है तो कृपया करके इस वीडियो को आप लाइक तो अवश्य ही करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में जो पहला कमेंट पिन है, वहां से पेटीएम, जीपे इत्यादि के माध्यम से जितना अधिक हो सके आप हमें श्री सहयोग भी प्रदान करें। और इतना ही नहीं, एक्स पर आप में से जितने भी हैं, यानी कि ट्विटर पर जितने भी आप में से हैं, कृपया करके आप हमें एक्स पर भी हमारे साथ जुड़िए। वो हैंडल आपके सामने आ रहा है स्क्रीन पर, आप सभी को मैं उधर भी देखना चाहता हूं। इसके साथ मैं सिद्धार्थ अब आप सभी से जाने की अनुमति लेता हूं। धन्यवाद।